काफ़ी सारे मोटो ब्लॉगर्स जो हैं एमसी का यूज़ करते हैं, बट मैं इस चीज़ का यूज़ नहीं करने वाला हूँ। मैं ओनली स्टिक एंड प्ले वाला काम करने वाला हूँ। लेडीज एंड जेंटलमैन, बॉयज़ एंड गर्ल्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। प्रीवियस वीडियो में देखा हुआ कि हम गए थे चित्रकूट। हम एक नया हेयर स्टाइल चॉइस किए थे जिसका नाम था बस कट बूस कट, नहीं पता यार, लेकिन वो हेयर स्टाइल काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था होगा या काफ़ी ख़राब लग रहा था होगा, लेकिन एवरेज लुक बिल्कुल नहीं दे रहा था। नीचे कमेंट सेक्शन खाली आपको अच्छा लगा होगा तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। जैसे कि आपको पता है कि मई में लास्ट मंथ हम 5 स्टेट राइड किए थे अपने बाइक पे। तो इस राइड में मैंने एक छोटा सा प्रॉब्लम फेस कर रहा था मेरा मोटो ब्लॉग सेटअप से, और मेरे को इसका प्रॉब्लम क्या है समझ नहीं आ रहा था क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा विंड नॉइस आ रहा था। तो हमने एक नया माइक मंगाया है और एक्सॉर का हेलमेट मैं यूज़ करता था, अभी हम नया हेलमेट यूज़ कर रहे हैं, बताते हैं। एक नया माउंट मैंने मंगाया, अभी एमसी का कोई ज़रूरत नहीं। बाय द वे बताना भूल गया, ये वही रूम है जहाँ हम पहले बैठ के यूट्यूब वीडियोस बनाते थे। हमने इस रूम को सैक्रिफाइस कर दिया, ये अपने घर का भी स्टोर रूम बन गया। चलिए, काफ़ी सारे आपके फेवरेट मोटो ब्लॉगर्स होंगे जैसे कि JS पाजी, मुंबई का निखिल, जट प्रभजोत, दायु के 07 राइडर। सबका कैटेगरी अलग अलग है, लेकिन उन लोग जो टेक्निक यूज़ करते हैं मोटो ब्लॉग सेटअप का, तो आज मैं वही सेम मोटो ब्लॉग सेटअप आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले चीज़ जो आपको ज़रूरत पड़ता है वो मोटो ब्लॉग सेटअप बनाने के लिए, वो है एक अच्छा खासा हेलमेट। आज मैं जो हेलमेट यूज़ कर रहा हूँ ये रॉयल इनफील्ड का है। और ध्यान में एक चीज़ रखना है कि आप जो हेलमेट परचेस कर रहे हैं उसमें चिन कटन जरूर होना चाहिए। चिन कटन इसको बोलते हैं जो आपके चिन के नीचे आता है। एक चिन कटन गेम चेंजर होता है हर यूट्यूब कंटेंट क्रिएटर के लिए, क्योंकि ये कटन जो है बाहर का जो विंड आता है इसको ब्लॉक करता है। और इसके साथ आपको एक मोटा चीज़, मोटा खर्चा बोल सकते हैं इसको, वो आपको करना पड़ेगा इस गोप्रो में। मैं जो गोप्रो यूज़ कर रहा हूँ ये हीरो 8 है। इसके साथ मैंने मीडिया मोड अटैच किया है। काफ़ी सारे मोटो ब्लॉगर्स जो हैं एमसी का यूज़ करते हैं, बट मैं इस चीज़ का यूज़ नहीं करने वाला हूँ। मैं ओनली स्टिक एंड प्ले वाला काम करने वाला हूँ। मैं काफ़ी टाइम से मैं चेक कर रहा था अमेज़ॉन में, तो मुझे एक चीज़ मिल गया है अमेज़ॉन में। ये ब्लू आर्मर का है। अनबॉक्स करते साथ ही मेरे को एक कूपन कार्ड मिला है 50 रुपीज़ का, इन फ्यूचर कभी यूज़ होगा। ये गेम चेंजर होने वाला है। आप यहाँ देख सकते हो ये 3mm टेप लगा है। आपको डायरेक्ट कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट जस्ट इसके ऊपर ऐसे माउंट करना है, ठीक है। माउंट करके बताते हैं आपको। ऑलराइट जी, माउंट करने पर कुछ ये इस तरह से दिखेगा आपको। ये गोप्रो का शू है और आपको इस शू में इसका माउंट क्लिप माउंट करना है। बस सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो होता है मोटो ब्लॉग सेटअप बनाने में वो है माइक का प्लेसमेंट। जब मैंने भी अपना मोटो ब्लॉग सेगमेंट पहली बार बनाया था ये चीज़ मुझे कोई नहीं बताया था, मैं आज वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम जो माइक इसमें यूज़ करेंगे वो है सोनी का। ये अप्रॉक्स प्राइस मुझे पड़ा है 2200 का ऑन अमेज़ॉन। इससे कॉस्टली माइक जो होता है रोड का होता है। ऑब्वियसली सब जानते हैं कि रोड के माइक जो है उसके क्वालिटी बहुत ही अच्छे होते हैं, बट ये मिनी पैक है रोड का। हम उससे पहले जो माइक यूज़ करते थे वो है मनाओ का माइक। इसका वायर का लेंथ जो है ना काफ़ी लंबा है। सबसे पहले आपको करना कुछ नहीं है, आपके हेलमेट का साइड पैडिंग जो रहता है उसको निकालो, बस ये जो माइक रहेगा इसके अंदर माउंट करो। ऑलराइट जी, जो मोटो ब्लॉग सेटअप है कुछ इस तरह से अभी अपना दिख रहा है। डायरेक्ट कुछ नहीं करा, मैंने गोप्रो को माउंट कर लिया। और इसका एक बेनिफिट बता देता हूँ सोनी माइक का। ये जो माइक का साइज़ देख रहे हैं काफ़ी कॉम्पैक्ट है। जो मैं मनाओ को माइक यूज़ करता था उसका जो माइक और TRS लगाने के बाद कुछ इतना साइज़ का होता था वो, अभी ये काफ़ी बेटर है। और मैंने माइक का प्लेसमेंट जो किया है या
अंदर में किया, जिससे क्या विंड नॉइस बिल्कुल नहीं आएगा अंदर। वो ट्राई कर लेते हैं, ठीक है। और क्या, सीधा आपको मोटो व्लॉग सेगमेंट में मिलते हैं। आज भी देखो यार, एकदम चमचमाती धूप है, हाई क्लाउड्स यार, क्या बात है। इट्स अप्रॉक्स 36 डिग्री सेल्सियस दिखाता है यार, बारिश गिरेगा लेकिन कुछ नहीं है। फ़िलहाल हमारे पास 2 बाइक है, एक स्प्लेंडर है, एक हिमालयन है। फ़िलहाल मैं इसी के ऊपर टेस्ट करूँगा, क्योंकि यार अपन ज़्यादातर इसी में ट्रैवल करते हैं ना कहीं भी। तो फ़िलहाल अभी मेरा जो हेलमेट का वाइज़र है वो ओपन है। पूरा गांव जो है ना बंद करवाए हैं 4 बजे तक। गाया कहाँ यार, हाईवे में तुम ट्रैफिक जाम करते हो। आज मैं इसको अच्छे से टेस्ट करने वाला हूँ, इसके माइक को, क्योंकि वॉइस मैटर करता है भाई, क्वालिटी आपको बहुत मैटर करता है, कंटेंट मैटर करता है। तो फ़िलहाल अभी अपना बाइक जो है 60 के स्पीड पे है भाई। कहाँ भाई, नॉइज़ कैसा आ रहा है कोई आइडिया नहीं है, कोई आइडिया नहीं है। पहले 5 स्ट्रेट राइड में जब कर रहा था, एक्सॉर का हेलमेट यूज़ कर रहा था, उससे क्या हो रहा है यार, चिन के पास जो है ना काफ़ी टाइट हो जा रहा था, जिसके वजह से मेरा वॉइस जो है ना थोड़ा दबा दबा जैसा आता था, मोटा मोटा। तो मैंने एक बार टेस्ट करके देखा है कि कैसा रहेगा। फिर जब मैंने रॉयल एनफील्ड के हेलमेट में काम चलाऊ वाला सेटअप बनाया था, तो ये काफ़ी अच्छे से काम कर रहा था। लेट्स सी, थोड़ा स्पीड भगा के देखते हैं कैसा आवाज़ है, क्या है। अभी अपना स्पीड जो है 100 है, तो वॉइस क्वालिटी कैसा आ रहा है कोई आइडिया नहीं है, बस टेस्ट करना है। और देखो भाई, आज इतना ज़्यादा गर्मी है, ये दिखा रहा है 36 डिग्री सेल्सियस, बट इससे ज़्यादा है, पता है। इट्स फील्स लाइक 42 डिग्री समथिंग। ये पूरा NH60 है, इसका पूरा काम चल रहा है यार। बल्ले बल्ले भाई, टर्निंग है, स्लो डाउन, लीन नहीं होगा बाइक। जय माता दी। इनफ होगा यार, इतना स्पीड में मैंने टेस्ट कर लिया। यू टर्न लेके सीधा भी घर जाते हैं भाई। देखो भाई, स्किन टैन होगा करके क्या कुछ जुगाड़ नहीं किया है, स्लीव्स पहन लिया है मैंने तो। चलो यार, बहुत ज़्यादा भूख लग रहा है। आज मैंने ब्रेकफास्ट भी नहीं किया, घर जाके ब्रेकफास्ट करते। अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो मेरे नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम का लिंक होगा, वहाँ आके मुझे इंस्टाग्राम में मैसेज करके आप पूछ सकते हैं। कमेंट सेक्शन में आप लोग लिखा लिए, कमेंट करके आपको जो भी डाउट है पूछ के क्लियर कर सकते हैं। अगर यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो आपको पता आपको करना क्या है, लिव अ लाइफ, लिव अ ड्रीम, बूम।